नमस्कार दोस्तों, देव ऑटो एंड इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डस्टर पेट्रोल गाड़ी को डायग्नोस करने वाले हैं। ये 2012-13 की मॉडल है। इस गाड़ी में प्रॉब्लम ये है कि ये गाड़ी गर्म होने के बाद अगर बंद कर दी तो स्टार्ट नहीं होती है। ये गाड़ी कस्टमर महाराष्ट्र से गोवा में लेके आए हैं और आते समय गाड़ी में ये समस्या कस्टमर को आई है कि गाड़ी चलाई और कहीं भी रुक गया तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। एक आधा घंटा रुकने के बाद गाड़ी फिर से स्टार्ट होती है। मतलब गाड़ी गर्म होने के बाद स्टार्ट नहीं होती है, थोड़ा ठंडा होना चाहिए तभी गाड़ी फिर से स्टार्ट होती है। इस गाड़ी में कोई भी चेक इंजन या माल फंक्शन लाइट चालू नहीं है। आप देख सकते हैं क्लस्टर में सिर्फ हैंड ब्रेक की लाइट है और कोई लाइट चालू नहीं है। मैं अभी एक 7-8 किलोमीटर का चक्कर लगा के आया हूँ और गाड़ी अच्छी टेम्परेचर में आए है अभी। तो सबसे पहला हम गाड़ी को स्कैन करके देखते हैं। तो रीड फॉल्ट कोड, सिस्टम इज़ नॉर्मल, नो फॉल्ट कोड। दोबारा देखते हैं तो देखो कोई फॉल्ट कोड नहीं है। तो हमारे पास अभी एक ही उपाय है कि इसका लाइव डाटा देखें। इसकी मैंने फॉल्ट पकड़ लिया है, मैं आपको दिखाता हूँ अभी लाइव डाटा में। और यहाँ ये वाटर टेम्परेचर देखो 95 डिग्री है। 95 डिग्री थोड़ा पेट्रोल गाड़ी के लिए ज़्यादा ही है, 90 के नीचे होना चाहिए। थर्मोस्टेट नहीं तो रेडिएटर थोड़ा चोक हो सकता है। और नीचे एयर टेम्परेचर देखो, ये इनटेक एयर टेम्परेचर है 67, अभी 68 के ऊपर हो गया। ये कभी कभी 80 तक चला जाता है। इनटेक एयर टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा है। इतनी गर्म हवा अंदर आने के बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। एक्चुअली यहाँ इतनी गर्म हवा नहीं है, 36 डिग्री टेम्परेचर है, 40 के आसपास होना चाहिए। ये इतना ज़्यादा दिखाने के कारण ये है कि इसका इनटेक एयर टेम्परेचर सेंसर फॉल्टी है, ख़राब है। तो दोस्तों कस्टमर ने ये गाड़ी मुझे शाम में 6 बजे दी है और कस्टमर को गाड़ी सुबह 9 बजे चाहिए क्योंकि उसको सफ़र कंटिन्यू करना है आगे। तो मुझे डायग्नोसिंग काम रात में करना पड़ा। अभी रात के 10 बज गए हैं, गाड़ी अभी भी चालू है, गाड़ी बंद नहीं की है मैंने। अगर मैं गाड़ी बंद करूंगा तो फिर से स्टार्ट नहीं होगी। अभी दिखाता हूं मैं आपको। बंद किया और करते हैं फिर से स्टार्ट। ये गाड़ी अभी स्टार्ट नहीं होगी क्योंकि इसका इनटेक टेम्परेचर बहुत ही हाई है। दोबारा दिखाता हूँ। तो देखो ये गाड़ी अभी स्टार्ट होने वाली नहीं है जब तक ठंडा नहीं होगी तब तक। ये है इसका इनटेक एयर टेम्परेचर सेंसर, ये ख़राब हो चुका है। तो यहाँ देखो इसमें 5 वोल्ट आ रही है, इसमें कोई वोल्टेज का प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम इस सेंसर को सिमुलेट करते हैं हमारे रेजिस्टेंस डिकेट बॉक्स से। इसका रेजिस्टेंस मैंने 1.2 के रखा है, जितना चाहिए उतना कर सकते हैं इस डिकेट बॉक्स में। तो मैंने यहाँ अभी सेंसर के जगह पे लगा दिया। तो हम अभी लाइव डाटा में चेक करते हैं कि अभी इनटेक एयर टेम्परेचर का वैल्यू क्या दिखा रहा है। तो यहाँ अभी 38.75 डिग्री दिखा रहा है, नॉर्मल के आजू बाजू आ गया। अभी गाड़ी स्टार्ट की तो गाड़ी स्टार्ट होनी चाहिए। ये कोड अभी पड़ा है क्योंकि मैंने कपलर निकाला था सेंसर का। तो यहाँ देखो सेंसर का वायर पूरा ओपन और शॉर्ट है तो ही इधर कोड आएगा। टेम्परेचर बढ़ गया उतर गया कोई डीटीसी नहीं आएगा ऐसी केसेस में। अभी करते हैं स्टार्ट। तो देखो फर्स्ट सेल्फ में नहीं स्टार्ट हुई लेकिन सेकेंड सेल्फ में स्टार्ट हो गई। आरपीएम काटा देखो आ गया ऊपर। फिर से बंद करके चालू करके देखते हैं।
तो स्टार्ट हो रही है नॉर्मली। अभी देखते हैं लाइव डाटा में। तो देखो अभी टेम्परेचर 38.75 डिग्री दिखा रहा है, तो ये नॉर्मल है। इनटेक टेम्परेचर हाई दिखाने से होता है क्या कि कंप्यूटर को लगता है टेम्परेचर तो बहुत ज़्यादा है और अभी इंजेक्शन को कम कर देना चाहिए। सो इसके कारण कंप्यूटर इंजेक्शन कम कर देता है, जो गाड़ी स्टार्ट होने के लिए काफ़ी नहीं है। तो ये गाड़ी इनटेक टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण स्टार्ट नहीं होती थी। तो मेरे पास अभी ये सेंसर नहीं है और ये सेंसर इधर मिलेगा भी नहीं, तो इसके लिए हम एक जुगाड़ कर देते हैं। अभी गाड़ी स्टार्ट हो रही है, प्रॉपर एक ही सेल्फ में हो रही है। स्टार्ट करते समय स्कैनर का कनेक्शन ब्रेक हो जाता है, इसको फिर से कनेक्ट करते हैं और लाइव डेटा में आपको दिखाते हैं। 38.75 इतना टेम्परेचर तो मैनीफोल्ड के अंदर होता है, क्योंकि बाहर की हवा जो होती है 36 डिग्री है, तो अंदर चले जाते जाते ये टकरा के इसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, 38 डिग्री तक हो जाता है। तो ईसीएम को हमने अभी बता दिया कि इनटेक टेम्परेचर अभी 38 डिग्री है, तो ईसीएम क्या करता है, थोड़ा ज़्यादा फ्यूल इंजेक्ट कर देता है और हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। 77-80 डिग्री टेम्परेचर में ईसीएम तो इंजेक्शन बहुत ही कम कर देगा और ये इंजेक्शन सफिशेंट नहीं है गाड़ी स्टार्ट होने के लिए। अभी मैंने रेजिस्टेंस थोड़ा कम कर दिया, तो यहाँ टेम्परेचर थोड़ा बढ़ गया, अभी 40 डिग्री आ गया। और ये जुगाड़ सिर्फ टेम्पररी है, इस सेंसर को बाद में बदलना होगा। ये जुगाड़ कर देते हैं क्योंकि कस्टमर को जल्दी है, इसके लिए मुझे ये जुगाड़ करके देना पड़ा। मैंने यहाँ अभी 20 के रेजिस्टेंस बढ़ा दिया, तो यहाँ देखो अभी टेम्परेचर 36 डिग्री 0.25 हो गया। अभी गाड़ी कितनी भी टेम्परेचर में हो, गाड़ी स्टार्ट हो रही है प्रॉपर। ये प्रॉब्लम आया इनटेक एयर टेम्परेचर सेंसर ख़राब होने के कारण। कई सालों बाद ये सेंसर अपना दम तोड़ देते हैं और वैल्यू प्रॉपर दिखा नहीं देते हैं। सर्दी के दिन आने से पहला इस सेंसर को बदलना होगा, नहीं तो सर्दी के दिनों में स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आ सकता है। यहाँ मैंने इस सेंसर का मेन रेजिस्टेंस निकाल दिया है, नहीं तो कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। इसको लगा देते हैं मैनीफोल्ड में, नहीं लगाया तो इस होल से वैक्यूम लीक हो जाएगा और आरपीएम हाई जाएंगे। और जो मेन जुगाड़ है वो मैंने यहाँ किया है। यहाँ मैंने दोनों वायर को एक 1.2 के रेजिस्टेंस सोल्डर किया है, अभी बराबर दिख रहा है। इसको अभी अच्छी तरह टेपिंग कर देते हैं, एक दूसरे को शॉर्ट ना हो जाए। ये जुगाड़ सिर्फ टेम्पररी है, इसको बाद में निकाल के उड़ाना पड़ेगा और सेंसर को डालना पड़ेगा। ऐसा ही रखोगे तो सर्दियों के दिनों में आपको प्रॉब्लम आ जाएगा और आपकी माइलेज भी घट सकती है। अभी गर्मियों के दिन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा ही टेम्परेचर यहाँ 36 डिग्री है और मैंने 36 डिग्री पे फिक्स किया है ये रेजिस्टेंस। अभी एक 3-4 बार स्टार्ट करके देखते हैं और काम को यहीं ख़त्म कर देते हैं और दूसरे दिन सुबह आके देखते हैं स्टार्ट करके फिर से। और अभी रात भी बहुत हो गई।
और ये अभी दूसरे दिन सुबह कोई प्रॉब्लम नहीं, एक सेल्फ में स्टार्ट हो जाती है। अभी कस्टमर आएगा गाड़ी लेने को। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।